आप इस वीडियो में देख सकते हैं एक डॉग है, इसकी पिछली टांगे अच्छे से काम नहीं कर रही है, चलने की कोशिश कर रहा है लेकिन इतनी दर्द है, वो पूरी स्ट्रेंथ नहीं दिखा पा रहा, वो उसकी जो टांगे हैं पिछली आपस में टच कर रही हैं, इसे काउ हॉक बोलते हैं। इस कंडीशन में डॉग के होने का एक बहुत इंपॉर्टेंट रीजन रहता है इंजरी, स्पाइन की इंजरी हो सकती है, पिछली टांगों की इंजरी हो सकती है। बहुत बारी हम गलती करते हैं, अपने डॉग को ज्यादा बांध के रखते हैं या ज्यादा सीढ़ियां चढ़ने देते हैं, तो भी हमारे डॉग की कंडीशन ऐसी हो जाती है। इसी वीडियो में आप आगे देख रहे हैं, ये वही डॉग है जिसे आप पहले देख रहे थे। बहुत अच्छी वाली इंप्रूवमेंट इसने दिखाई है, ऑलमोस्ट 70-80% इंप्रूवमेंट आ गई है। और इस इंप्रूवमेंट के पीछे प्रॉपर गाइडेंस रही मेरी टीम की,